झांसी में विपक्षी पार्टियों और आड़तियों ने भाजपा की ट्रैक्टर रैली का विरोध किया। अनाज मंडी से ट्रैक्टर रैली का विरोध करने के लिए निकल रहे आड़तियों और नेताओं को पुलिस ने रोकने का प्रयास किया। इसके बाद सिसाई पुल पर इनेलो पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी विरोध करने का प्रयास किया तो पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। खट्टर सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। खट्टर सरकार मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। खट्टर सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। खट्टर सरकार मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। ट्रैक्टर रैली नकली ट्रैक्टर रैली है जो रैली नहीं है, या खट्टर रैली है जो जिसका हम विरोध करते हैं। जो सत्ता के लालची लोग हैं और जो राजपूत हैं उन लोगों की रैली है और किराए के आदमी ला रखे हैं। ये कोई रैली नहीं, गलती हम लोगों की भी है। हम यार तो क्या बोल देता हूँ यार, हम जो है अविवाहित लोग को मकान किराए पे नहीं देते और हमने इन लोगों को देश और प्रदेश दे दिया। ये गलती हम लोगों की है। अब हम लोगों को अपनी भूल का सुधार करना पड़ेगा। खट्टर और जो है दुष्यंत दोनों समाज के दुश्मन है। मनोहर प्लस दुष्यंत। आज आप काले झंडे लेके जा रहे थे, पुलिस ने रोक दिया आपको? पुलिस को ने हमें रोका है। अब हम और साथियों को इकट्ठा करके दोबारा जाएंगे रोड के ऊपर। हमें प्रदर्शन ना किया लग रहे पूरा, मतलब अपना आपको हिरासत में भी लिया गया था क्या? हिरासत में लेने की कोशिश थी लेकिन हम अभी लिया नहीं गया। और जो ये अपने आप को छोटू राम का नाती कह रहा है, छोटू राम जी ने मंडी व्यवस्था शुरू की थी। अगर ये छोटू राम का असली नाती है, इस्तीफा देकर किसानों और कमेरे वर्ग के बीच में आना चाहिए। पब्लिक क्या पता प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दे, लेकिन ये आईएएस की नौकरी छोड़कर और सत्ता के मद में अंधा होकर बीजेपी की गोदी में बैठा है और किसान और कमेरे वर्ग का हित भूल चुका है। और यही पोजीशन दुष्यंत की है। अगर ये देवीलाल का असली वारिस है, असली खून है, देवीलाल जी ने मैम चबूतरे से रैली कर 85 सीटें जीती थी। अगर ये इस्तीफा देकर किसान और कमेरे वर्ग के बीच में आता तो 90 सीट इसकी झोली में डालते। लेकिन ये किसानों का, व्यापारियों का, कमेरे वर्ग का दुश्मन है। इसे तुरंत अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। जिस बीजेपी के खिलाफ वोट लिए उस बीजेपी की गोदी में जा बैठा। और एक तरफ देवीलाल ने किसान और कमेरे वर्ग के लिए प्रधानमंत्री कुर्सी पे लात मार दी और ये उप मुख्यमंत्री बनकर खुश है। भविष्य में इसका कोई नाम नहीं होगा। तो वो पूरा कोशिश करेंगे ट्रैक्टर रैली को रोकने की, अभी पूरी कोशिश करेंगे विरोध करने की, ट्रैक्टर रैली विरोध करने की पूरी कोशिश करेंगे। किसान विकास ट्रैक्टर यात्रा निकाली गई थी, जो यात्रा अब समाप्त भी हो चुकी है। इसी के दौरान की विरोधी दल ने भी काफी विरोध किया है। तो आइए जानते हैं हम मनोज राठी जी से कि उन्होंने आखिर ये विरोध किस मकसद से किया है। हाँ जी सर, किस मकसद से आपने ये विरोध किया है? ऐसे जी मकसद तो जमा साफ है, सारा देश को पता है, सारी दुनिया को पता है कि भाई देखो मोदी सरकार ने जो 3 अध्यादेश जो ले आई है वो किसानों के लिए कब्र का काम है जी। देखो तीनों अध्यादेश में निरा किसान को नुकसान है। किसान की एमएसपी खतरे में है, जिसको सरकारी आपा मूल्य बोलते हैं, वो खतरे में है। अगर किसान का सरकारी मूल्य खत्म हो जाएगा तो किसान मारा जाएगा। जैसे बाजरे की बात करो आप, सरकार तो आज खरीदने लग रही है 2150 रुपए की। मेरी ये डेयरी सामने पड़ी है बाजरे की, आप देख भी लियो चलते चलते। या आज 2150 रुपए में सरकार खरीदेगी। अगर हम उसको वैसे बेचा तो यह 1200 रुपये में बिकेगी जी। आप सोचो 900 रुपये का नुकसान है किसान को। और सरकार चाहोगे हम धीरे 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 इनसे पिंड छुटवा लें, ये बंद कर दें, ये सरकार खरीदना इतने महंगे खरीदना बंद कर दें। तो असली सरकार की चाल ये है कि जो कंट्रोल रेट हैं, सरकार के जो रेट हैं वो छोड़ना चाहे सरकार है। और किसानों को जो बड़ी बड़ी उद्योगपति हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, उनका बेचना चाहे। मैं गारंटी दूँ इस देश का अगर किसान गुलाम हो गया ना, मेरी गारंटी पूरा देश गुलाम हो जाएगा जी। लिख के ले लो मेरे से आज यह बात। हमारे आने वाली जो पीढ़ी है ना वो गुलाम होगी जी 100%। आप एक बात बताओ, पहले एक ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी ना, उसने सारा देश गुलाम कर लिया था। अब ये धीरू भाई अंबानी, अडानी, ये लोग आगे ये अनाज सारा स्टॉक कर लेंगे। हमारी तो मजबूरी है बेचना, क्योंकि हमने तो पैसे चाहिएंगे। हम उस टाइम पर बेच देंगे, फिर इन्हीं से वापस लेंगे, कई गुना हमने महंगा मिलेगा। बीज ये काफ़ी महंगा देंगे, हमने खाद काफ़ी महंगा देंगे। ये ऐसा काम करने वाले हैं कि इनके बगैर हम रह नहीं सकेंगे। इसलिए किसान इस बात का विरोध कर रहा है, जायज़ विरोध कर रहा है कि उसकी एमएसपी बचे रही। भंडारण का कानून है भाई, ये सारा अनाज भंडारण कर लेंगे जी, तो आप नो बताओ फिर खाओगा के देश है।
अब चना है, मान लो सारा देश का चना इन स्टॉक कर लिया, 500 रुपये में स्टॉक कर लिया, तो हज़ारों में बेचेंगे जी। तो लेकिन सर कई किसानों का ये भी कहना है कि भाई वो ये जो बिल पास हुए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, वो इस बिल से काफ़ी खुश भी हैं, तो आप क्या कहेंगे? ऐसे जी उन किसानों ने आपने पूछी नहीं भाई खुश क्यों हो भाई। इस बिल में क्या दिया है मोदी ने? किसानों की डिमांड सालों से स्वामीनाथन रिपोर्ट की रही है, आज तक लागू नहीं करी। इस बिल में कुछ दिया तो को नहीं भाई, क्या दे दिया बिल में आप बताओ। आपके ये जो सांसद आंडे फिरे हैं ना, उन्हें कुछ नहीं पता, इनको नॉलेज नहीं है। 2 सांसद थे, दोनों को कोई नॉलेज नहीं है। अपना वीरेंद्र डोमर खांगा छोरा जी खेत में जाए कौन देखा उसने, बेरा है कौन उसने खेत किया हुआ है, तो उसने क्या की नॉलेज है? अब कहाँ का विधायक है, मेरी गारंटी है सारा दिन प्लाट ढूंढता अंडा जाए, सारा दिन सरकारी जमीन ढूंढता अंडा जाए, उसने खेत का पता ही नहीं, किसान का पता ही नहीं। इनके पास तो अथक संपत्ति है, करोड़ों रुपये है इनके पास, और किसान के पास कुछ नहीं है। इसलिए उन्हें क्या पता किसान का दुख है। और किसान बेचारे कौन किसान का होता जी, कोई फर्जी किसान मिल गया होगा आपने, असली किसान तो कौन नहीं कह सके जी। आप नू बताओ जी, फायदा तो बता दो। मोदी चौड़ा मुंह करके एक ही बात बताई मोदी ने, बोला जी हमने है ना किसान की छूट कर दी, किसी भी मंडी में ले जाके अपना अनाज बेचो। एक बात बताओ जी, मैं मेरे गांव में तो बाजरा लेके आया हूँ, 1000 रुपये लग गए जी मेरे, 1000 रुपये किराया लग गया। अगर मैं यो बाजरा गुजरात लेके जाऊँगा तो मेरा तो बाजरे की कीमत होगी, उतना किराया बन जाएगा, और इतना तेल बढ़ जाएगा ट्रैक्टर में, तो यो किराया मोदी का बाबू देगा क्या जी, कहो हमारा कट्टर देगा। लेकिन सर भारी मात्रा में जैसे ट्रैक्टर ये जो यात्रा निकाली गई थी, तो उन सभी विधायकों के साथ, लोकसभा सांसद के साथ, उन सभी मेंबर्स के साथ सर भारी मात्रा में मतलब किसान शामिल थे। तो अगर आप सही हो अगर अपनी बात पे, तो और वो अगर गलत हैं और ये बिल से अगर किसान खुश नहीं है, तो उनके साथ कैसे हैं सर? ऐसे है जी, मैं बताऊँ, ये बीजेपी वाले बड़े ढोंगी आदमी हैं, बड़े झूठे, अनंत बड़ा झूठा धरती पे कोनी। ये समय समय पर ढोंग करे हैं, अब उन्होंने ढोंग कर रखा था। यो बतावे क्या समझाओ थे किसानों ने, किस बात की यात्रा काटे थे, क्या मामला था? कोई मामला था ही नहीं। और ये जो लोग बुला रखे थे ना, लालच में बुला रखे थे जी, किसी को लालच दे रखा था, किसी को पैसे दे रखे थे, किसी को धमका रखे थे। ये तो इतने बड़े गुंडे भी हैं, हाँसी का विधायक बहुत बड़ा गुंडा है, उन्हें धमका दिए होंगे, आ जाए तो भीतर करवा दूंगा। डरदा किसान क्या करेगा? किसान तो था ही नहीं, इनकी पार्टी के वर्कर भी कौन आया जी। 70% बीजेपी के वर्कर भाग चुके हैं, 30% बच रहे हैं। 30% क्यों बच रहे हैं? लालच में बच रहे हैं भाई, किसी ने छोरा नौकरी लगवाना है, तो किसी ने कुछ करवाना है, किसी का को थाना का काम है, किसी का तहसील का काम है, किसी का SDM का काम है। हमारा विधायक जो है वो मूल भी काम कौन करे, जो इसके काम नहीं करे। इसलिए विधायक ने धमका के डरा के लोग बुला रखे थे, पर किसान एक नहीं आया। हम काम में गए, किसानों ने मना कर दिया, मैं कौन जाऊँ? बोला जी जाओगे तो ये इनके वर्कर बेशक चले जाइयो, असली किसान नहीं जाएगा। एक बात बताऊँ जी, किसान के खिलाफ जाओगा, पता नहीं उन्होंने मरना तर्क है, आने वाली पीढ़ी को क्या जवाब देंगे? अगर MSP खत्म होगी ना जी, नाश हो जाएगा, मेरी गारंटी है। जो खूट बच रहे हैं सारे धीरू भाई अंबानी और खरीद लेंगे, मेरी गारंटी है। हमने मजदूरी करनी पड़ेगी, हमारी आने वाली पीढ़ी जो है वो अडानी के अंबानी का मजदूरी करते पाओगे अगर यह MSP खत्म कर दी तो। और यह मोदी की एक सोच है, यह एक खट्टर साहब की सोच है। अनका तो आगे पच्छा कुछ है नहीं, लेकिन जिनके बालक बच्चे हैं उनकी अन्न चिंता है नहीं। कोई मरो जीवन ने क्या मतलब है, और हाँसी का विधायक ने कोई मतलब है नहीं, उसने तो अपना कंडा काटने से मतलब है। पिछली योजना में 500 करोड़ रुपये कमा गया, अब की बार वो सोचा 500-700 का फिर चोटा मार लूँ। ये भ्रष्ट आदमी है जी। मैं जमा साफ शब्दों में कहूँ कि जो आज रैली में जो नेता आए हुए थे ना, आज जो नेता आए हुए थे वे बिल्कुल ही काबिल नहीं है। एक बात बताओ जी, जो आदमी अंधभक्ति करता है, क्या वो मोदी को कह नहीं सकते? क्या वो मोदी को कह नहीं सकते क्या भाई ये कानून में किसान को कहाँ फायदा हो गया? कहाँ फायदा हो किसान को भाई? एक फायदा तो गिना दो जी, हमारी स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू कर दो, ई ड्रामा कर दे, अंडे दे ट्रैक्टर लिया। नू बताओ क्या समझाया जी उन्होंने? और फिर किसान शहर में समझाओ थे कि किसान तो गांव में रहे हैं, और मैं दम था तो ट्रैक्टर यात्रा गांव में काट के दिखावे। और मेरी चेतावनी है आंसी के विधायक विनोद बिहाना जी को, मेरी चेतावनी है DP वत्स MP को, मेरी चेतावनी है सांसद वीरेंद्र राणा छोरे को, और भाई गंगवा जी भी आए हुए थे, मेरी इन सबको चेतावनी है। अगर मर्द हो तो गांव में रैली काट के दिखाओ भाई, हम देखेंगे। तो हमने किसान तो गांव में बैठे हैं, बड़ो ना गांव में ट्रैक्टर लेके हम देखेंगे। ये उर्त शहर में डालेंगे, शहर वालों को क्या पता बेचारों को भाई किसान किस तरह के तुम्हारे गांव में आओ। यहाँ तो हमने पुलिस ने पकड़ ली हमारा काला झंडे दिखाते हुए, वहाँ हम देखेंगे इनको। और मेरी गारंटी है जी, अगले चुनाव में इनको गाँव में नहीं घुसने दिया जाएगा, इनके जूतों की माला डाली जाएगी, काले झंडे नहीं, जूतों की माला से स्वागत करेंगे इनका आने वाले टाइम में। और हम किसानों के साथ हैं, और ये लड़ाई हम लड़ते रहेंगे।
अगर 3 नवंबर का भारत बंद है उस दिन हांसी पूर्ण रूप से बंद करेंगे, और आगे अगर कोई इस प्रकार का प्रदर्शन बीजेपी करती है तो उसे बढ़ चढ़ के प्रदर्शन करेंगे। उसे फालतू ट्रैक्टर हम ओरिजिनल किसान बुलाएंगे जी, हम ओरिजिनल किसान बुलाएंगे, हम हाँ ओरिजिनल किसान है, ये तो डुप्लीकेट है। सर, आपने जैसे इस विरोध प्रदर्शन में काले झंडे भी काफ़ी दिखाए, तो आपको क्या लगता है कि आपकी इस विरोध प्रदर्शन का कितना फ़ायदा होगा? फायदा जी हमने तो खट्टर साहब को दिखाना है, क्यों पाछा लाग लिया हमारे, क्यों हमारा पेट पलात मारा है, हमने तो उनको दिखाना है। हमारा फायदा नुकसान थोड़ी देखना, हमने तो नहीं देखना भाई खट्टर साहब ने बेरा पड़ जा, सारे किसान खड़े हो गए, मोदी ने बेरा पड़ जा तो हमारी एमएसपी बच जा कैसे न कैसे, और हमारा किसान बेचारा क्या चावा है जी। लेकिन ये राजनीति करते हैं, अन्ना बिहार चुनाव जीतना अन्ना कोई मतलब नहीं है, सब कोई मरो को जियो। मैं जमा क्लियर कट शब्दों में बताऊं, ये बिहार चुनाव जीतने खतरन का गेम है। हांसी के विधायक को मेरा खुला चैलेंज है भाई, जाओ भाई विधायक से कह दियो आप मेरे से 5 मिनट डिबेट कर लेगा, इसी इन 3 अध्यादेश पे मेरे से 5 मिनट डिबेट कर लेगा, नहीं तो मेरे 5-4 सवालों का जवाब दे देगा। जय इन सवालों का जवाब देगा, मैं पूरी जिंदगी विधायक का विरोध नहीं करूँगा। जी, तो ये थे हमारे साथ मनोज राठी, जिन्होंने यहाँ के हांसी के विधायक विनोद बिहाना को खुला चैलेंज दिया है कि एक बार वो उनसे डिबेट करें और उनको उनके सवालों का जवाब दें। तो इसी तरह की नई नई अपडेट्स पाने के लिए जुड़े रहे सिटी फास्ट न्यूज़ के साथ।